हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है अनीश और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको अनबॉक्सिंग करके बताने वाला हूं TP-Link का 150 Mbps वायरलेस नैनो USB अडाप्टर का। आज आपको मैं अनबॉक्सिंग करके बताने वाला हूं, जिसको कि मैंने अमेजॉन से परचेज किया था। अभी रिसेंटली में सेल था, अमेजॉन ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल था, उसमें परचेज किया तो ये मेरे को काफ़ी कम प्राइस में मिल गया और प्राइस मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊँगा। तो आगे वीडियो में देखेंगे इसका अनबॉक्सिंग करके और इसमें हमको क्या क्या मिल जाता है, इसका क्वालिटी कैसा है, सब कुछ आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे YouTube चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। इससे मेरे अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा, क्योंकि मैं आपके लिए इसी प्रकार का वीडियोस रोजाना लाते रहता हूं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को करते हैं अभी स्टार्ट। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार के पैकिंग में हमको मिल जाता है। पैकिंग का क्वालिटी काफ़ी अच्छा हमको मिल जाता है। सबसे ऊपर में आप देख सकते हैं आपको TP-Link का ब्रांडिंग मिल जाता है और उसके बाद आपको 150 Mbps वायरलेस नैनो USB एडाप्टर लिखा हुआ मिल जाता है। उसके नीचे में इसका मॉडल नंबर लिखा है, जो कि है TLWN725N इसका मॉडल नंबर है। उसके नीचे में आपको इसका कुछ स्पेसिफिकेशन और की फीचर्स लिखा हुआ मिल जाता है, जैसे कि 150 Mbps वाईफाई इसका मैक्स स्पीड होने वाला है, नैनो साइज है क्योंकि इसका साइज काफ़ी छोटा आपको मिल जाता है, और USB 2.0 सपोर्ट करता है। और इसके इस तरफ आप देखें तो इसमें लिखा हुआ मिल जाता है द स्मॉलेस्ट 150 Mbps वाईफाई एडाप्टर। और अगर हम इसकी बैक साइड की बात करें तो आपको यहाँ पे लिखा हुआ मिल जाएगा इसका MRP, जो कि है 1149 रुपये का, यानी कि 1149 रुपीज़ का इसका MRP लिखा हुआ मिल जाता है। और इसका मंथ एंड ईयर ऑफ इंपोर्ट है जुलाई 2019 का। और वहीं अगर इसके हम इस साइड देखें तो आपको मिल जाएगा इसका वारंटी, जो कि इसमें मिल जाता है आपको 3 इयर्स का वारंटी। उसके नीचे में आपको टोल फ्री नंबर और इसका ईमेल सपोर्ट भी मिल जाता है। और दोस्तों, एक बात और, अगर आपको ये लेना होगा तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इसको परचेस कर सकते हैं। तो चलिए अब हम करते हैं अनबॉक्सिंग स्टार्ट। तो आप देख सकते हैं सभी तरफ से पैक है, तो हमको इसको कट करना पड़ेगा। ये हमारा निकल गया वाईफाई एडाप्टर। तो सबसे पहले हमको मिल जाता है हमारा वाईफाई एडाप्टर। आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार के पैकिंग में हमको ये मिलता है। तो अभी हम रखते हैं इसको साइड में और देखते हैं कि अंदर हमको और क्या क्या मिलता है। तो आप देख सकते हैं अंदर हमको मिल जाता है TP-Link का यूज़र मैनुअल गाइडेंस, जो कि आप देखिए कुछ इस प्रकार का हमको मिलता है। इसको कैसे इंस्टॉलेशन करना है, इसमें सारा डिटेल्स आपको मिल जाता है। ये फ्रंट साइड था और ये बैक साइड था, आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाता है इसमें। तो अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप इसको पढ़ लीजिएगा, वैसे तो इसको कोई पढ़ता नहीं है। तो अब मैं रखता हूँ इसको साइड में। और इसके अंदर हमको मिल जाता है एक TP-Link का सॉफ्टवेयर, यानी कि अगर आप इसको अपने PC लैपटॉप में जब भी आप इसको लगाएंगे तो आपको सबसे पहले इसका सॉफ्टवेयर को इंस्टॉलेशन कर लेना है। उसके बाद आपको इसको प्लग इन करना है, उसके बाद ये चालू हो जाएगा। विदाउट सॉफ्टवेयर ये काम नहीं करेगा, तो आपको ये सॉफ्टवेयर को डालना है और ये CD को भी अच्छे से रखना है। ठीक है, तो अब हम रखते हैं इसको साइड में। और अब हम बात करते हैं हमारे मेन यूनिट का, जो कि है हमारा वाईफाई एडाप्टर। आप देख सकते हैं बैक साइड में ये ऐसे रैपर होकर आया है, तो हम इसको बाहर निकालते हैं। तो अब देखिए दोस्तों, ये कुछ इस प्रकार का हमको मिल जाता है देखने को। आप देखिए कितना छोटा सा है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का ये दिखता है और काफ़ी छोटा सा है और काफ़ी अट्रैक्टिव डिज़ाइन के साथ आता है। और इसमें आपको मिलता है 150 Mbps का, आपको इसमें मैक्सिमम स्पीड मिल जाता है और ये USB 2.0 सपोर्ट करता है। ठीक है ना। लुक वाइज देखें तो आपको काफ़ी छोटा और काफ़ी अच्छा भी लगेगा, क्योंकि ये ज़्यादा स्पेस कंज्यूम नहीं करता। और अगर आपको इसका हायर वेरिएंट का अनबॉक्सिंग वीडियो देखना है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन और आई बटन में दे दूंगा। मैंने उसका भी आपको अनबॉक्सिंग करके बताया है। उसका स्पीड आपको 300 Mbps तक मिलता है। और दोस्तों, आप इसको अपने लैपटॉप, डेस्कटॉप, अपने CCTV कैमरे का DVR में भी यूज़ कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको अपने CCTV कैमरे को ऑनलाइन करना है, उसका फुटेज को आप अपने मोबाइल में भी कहीं से भी देखना चाहते हो, तो उसमें आपको ये वाईफाई एडाप्टर लगाना होगा, उसके बाद ही वो ऑनलाइन हो जाएगा। उसके बाद आप अपने मोबाइल फ़ोन, अपने लैपटॉप, कहीं से भी उसका फुटेज को आप देख सकते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट डिवाइस है अगर आप ये सब चीज़ करना चाहते हो तो।
अब हम बात करते हैं कि मैंने इस वाईफाई अडाप्टर को कितने प्राइस में परचेस किया। तो मैंने इस वाईफाई अडाप्टर को परचेस किया था अमेजॉन से और ये मेरे को मिल गया था 399 रुपीज़ में। अगर आपको ये लेना होगा तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इसको परचेस कर लीजिएगा। तो आज का वीडियो बस यही था। आप बताइएगा जरूर कि आपको मेरा ये वीडियो कैसे लगा। अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए इसी प्रकार का वीडियो रोजाना लाते रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर।